बजे है 8:11 और वाइजैग टूर का डे 3 स्टार्ट हो चुका है। हम लोगों ने दूसरे होटल में चेक इन कर लिया है, इसका नाम है होटल मॉडिया, जो रेस के एम एल के पास ही था। तो मैं अभी आप लोग का रूम दिखाता हूँ स्टेप टूर, और उसके बाद रिव्यू दूंगा रूम के लिए। आज हमने ऑर्डर किया था ब्रेकफास्ट डोसा, ये डोसा आ गया है। ये है कबर्ड, कबर्ड को खोल कर दिखाता हूँ। ये एक छोटा सा कबर्ड दिया है और दो सिंगल बेड को ज्वाइन करके एक डबल बेड किया गया है। वाईफाई भी चल रहा है और टीवी में कुछ चैलेंज है। आपको मैं दिखाता हूँ वॉशरूम कैसा है। सिंपल वॉशरूम दिया गया, ज़्यादा कोई हाई फाई कुछ है नहीं, नॉर्मल सब ऑल ठीक है। पर यहाँ के एक प्रॉब्लम है बस, यहाँ के रेस्टोरेंट नहीं है, तो जो वाइफ को ऑर्डर लेना पड़ेगा वो लेके आएगा, जो ऑर्डर देना पड़ेगा बॉय को लेके आएगा, बस वही बात है। और जो भी खाना चाहेंगे आप बोलेंगे और तो ऑर्डर देंगे तो ले वो लेके आएगा, बस यही बात है। और एक प्रॉब्लम है कि जो यहाँ पर स्टाफ है यहाँ पे वो लोग बस तेलुगु आते हैं, वो लोग को हिंदी में बोलना थोड़ा वो लोग का डिफिकल्ट है, बस वही। तो अब आपको देखिए, हम निकलने वाले हैं वाइजैग सिटी टूर के लिए, जो RTC कॉम्प्लेक्स से बर्स छोड़ेगा। तो stay tuned for the updates guys and bye. Just a small fishing village, Vishakhapatnam has witnessed region of Kalinga, Cholas, Pallavas, Ashoka. Today you can see country shipbuilding yard with a natural harbor, sacred caves and the cracks in the Vishakhapatnam. Vishakhapatnam is popularly known as Vizag. It is no excursion to say that no other place in Andhra Pradesh. It has some historical places, and the Vishakhapatnam divided the 5 types of great places, accessible places, beyond the accessible places, place of worship, industrial buildings. Great place here, Andhra University, reading room, Venkateswara Betta, is called Rojins. Place of worship here, Kanaka Mahalakshmi Temple, that is the oldest temple, Vishakhapatnam, Sampati Vinayaka Temple, Sikkeshwar Temple, Mukteswar Temple, Church, Bashir and Venkateswar Temple, it's called Rojins, Kalimata Temple, Shiva Temple, and Archipit, and Shivakalam also. Excursion place here, total Vishakhapatnam Dekhnaka Jaga, Vishakhapatnam Chuchan place rani. Excursion place here, Archipit, Archimin Ramakrishna Beach, Vishakhapatnam, Submarine Museum, Vishakha Museum, Flight Museum, Voda Park, Yamjam Park, Trinity Park, Kailasagiri, Kailasagiri Roofway, Yarati Palu, Raman Road Studio, Vishakha Beach, Apikonda Beach, Polavaram Beach, Gangavaram Beach, Yarada Beach, Vishakha Beach, RK Beach, and Trinity Park Beach, Totla Konda, Bavi Konda, Anaconda, అరకు పాడేరు పద్మాపురం బొటానికల్ గార్డెన్ 150 మిలియన్ ఇయర్స్ బొరాకేస్ అరసవల్లి శ్రీకూర్మం శ్రీముఖలింగం సాలిగుండం విజయనగర రామనారాయణ టెంపుల్ అండ్ రాజమండ్రి పాతికొండల్ టూర్ అండ్ తిరుపతి టూర్ ఆల్సో తిరుపతి టూర్ ఆల్సో ఇండస్ట్రియల్ ఏరియా ఇండస్ట్రియల్ విజయర్ స్టీల్ ప్లాంట్ జింక్ లిమిటెడ్ కోడమండ ఫర్టిలైజర్ హెచ్పిసిఎల్ బీపీఎల్ ఎన్ఎస్ఎల్ డాక్ యార్డ్ షిప్యార్డ్ ఎయిర్పోర్ట్ సో మెనీ ఇండస్ట్రీస్ రైట్ ఇట్స్ కాల్డ్ మేజర్ సిటీ ఇన్ ఇండియా మేజర్ సిటీ ఇన్ ఇండియా అండ్ ఆల్సో దిస్ విశాఖపట్నం వాజ్ మెయింటైన్డ్ బై ఇండియన్ ఎపిక్స్ ఇండియన్ ఎపిక్స్ మీన్స్ రామాయణ हेलो गाइस, हम लोग पहुंच गए कैलाश गिरी। तो ये बहुत ही फेमस
हिल पॉइंट एरिया है, ये बहुत सारे कुछ देखने का चीज़ है, मैं तो आपको सब लोगों को दिखाऊंगा। कैलाश गेट फेमस स्पॉट है, पूरा शिव पार्वती स्टैचूज, यहाँ पर टाइटेनिक व्यू पॉइंट है और भी बहुत कुछ देखने की चीज़ है, तो मैं हम सबको दिखाऊंगा। तो स्टे ट्यून गाइस। हम लोग ने अभी बोर्ड किया कैलाश गिरी से टॉय ट्रेन, टॉय ट्रेन तो ये अभी सर्कुलर रेल बोल भी बोलते हैं इसको, ये अभी घूमेगा 20 मिनट तक, तो उसके बाहर का नज़र आप लोगों को दिखाएंगे। तो स्टे ट्यून गाइस। तूने वाइस अभी रेडी फोटो खींच रही है, शॉर्ट पे गए। या हेलो गाइस, हाय। तो फाइनली हम लोग अभी पहुंच गए हैं आरके बीच में, तो आरके बीच हम देखेंगे कि कैसा है। यहाँ पे बहुत सारे अभी दुकान पर बैठे हुए हैं और एकदम पानी भी सही लग रहा है, तो मैं आपको ये व्यू दिखाने आया हूँ। तो स्टे ट्यून गाइस विद अस, मैं आपको अभी आरके बीच का पूरा घूम कर दिखाऊंगा उसका व्यू और सब कुछ कैसा लग रहा है। स्टे विद अस। माँ का ही देखा जाए, ब्लॉग कुछ देवे की देवे ना। हेलो गाइस, तो हम लोग अभी जा रहे हैं, तो एक वाटर रिजर्वर है, तो बाहर के उनको वाटर रिजर्व है, जो मॉन्स के वो लोग वाटर रिजर्व करते थे, रेन वाटर रिजर्व कर सकते थे, वही हम देखने जा रहे हैं। कौन सा उसके बाद कुंडा बीच और आर के बीच भी म्यूजियम या फ्लाइट म्यूजियम बहुत कुछ देखना बाकी है, तो स्टेट यूनिवर्स। এইটা জল আছে, পরে ফেরত যাবে না ভাই। एक्चुअली रिसेंटली ऐसे मट्टी वाटर चला गया, बारिश हुआ ना, पहले तो अच्छा पानी है। सर ये टैंक कभी नहीं सूखा, इट इज नेवर गेटेड इवन समर आल्सो, 365 डेज अवेलेबल द वाटर। इस टैंक वाटर बुद्धिजन ट्रेनिंग पीपल ड्रिंकिंग वाटर, नॉट नाउ, दैट टाइम ऑलरेडी बोल दिया ना 2000 ईयर बैक। इनसाइड स्प्रिंग वाटर, कुवाटर पानी रह गया सर अंदर, कुवाटर डेप्थ 11 फीट 11 फीट अच्छे 11 అడుగులు అండి. హియర్ ఆర్ ఫోర్ ట్యాంక్, 1, 2, 3, 4 ట్యాంక్, రిమైనింగ్ 7 ట్యాంక్ ఇస్తున్నాం, లేకన్ వో సుఖ జాయంగే, దిస్ ఇస్ నెవర్ గ్యారెంటీ, కభీ నే సుఖ, రైట్. అండ్ ఆల్సో యే దట్ ఇస్ ద స్టూపర్స్ స్టూపర్. హలో గాయ్స్, బజే అభి 1:30, हम लोग पहुंच गए हैं ऋषिकुंडा बीच, बहुत फेमस है, ऋषि तपस के नाम से बीच चालू हुआ है ऋषिकुंडा बीच। ये बीच बहुत अच्छा है, मगर उतना नहाने के लिए उतना भी नहीं है, मगर आप घूम सकते देख सकते हैं, और बहुत बड़ा बीच है, लॉन्गेस्ट बीच है यहाँ का। तो चलिए गाइस देखते हैं, स्टे ट्यून गाइस। तो गाइस ये ऋषिकुंडा बीच लोग पहुँच गए हैं, और पानी बहुत ही इतना ज़्यादा नहीं है यहाँ पर। और मैं अपना भी जूता उतार लूँगा, क्यों नहीं तो भीग जाएगा, प्रॉब्लम हो जाएगा बहुत ज़्यादा। तो गाइस स्टे ट्यून, मैं फिर से आ रहा हूँ, थोड़ा सा व्यू ले लूँ इस बीच का।
अपने का है लंच तो हो गया देखो लंच हो गया मगर इतना पेट नहीं भरा क्योंकि हम लोग में जो चाय चीज अच्छा था जिस थोड़ा सा अच्छा था फ्राइड राइस वो मैं दो बार मांगा था तो नहीं दिया मैं बहुत अनलिमिटेड बफेट है अनलिमिटेड सब कुछ अनलिमिटेड चाहिए था पर नहीं मिला वही बस एक प्रॉब्लम है बस बाकी सब खाना ठीक ही है। अभी हम लोग फिर बस में उठेंगे फिर म्यूजियम जो वगैरह है और बचा है वो देखना है तो स्टे ट्यून्ड गाइस बाय बाय। हेलो गाइस हम लोग अभी बीसा का म्यूजियम देख के आए हैं कॉलेज में क्या कि वहाँ पर मैं ब्लॉग नहीं बना पाया क्योंकि बीसा का म्यूजियम में फोटोग्राफी एंड वीडियोग्राफी ऐसे अलाउड नहीं है तो मैं तो वहाँ ब्लॉग नहीं बना पाया तो क्या किया हमने कुछ फ़ोटोज़ लिया है थोड़ा म्यूजियम के बाहर तो मैं फ़ोटोज़ में इसमें वीडियो में डाल दूँगा तो आप लोग देखेंगे और मैं अगर कुछ वीडियो वैसे मिलता है जो वीजा का अंदर का व्यूज दिखा है तो अगर मैं इसको अब जो डिस्क्रिप्शन लिंक है उसमें दे दूँगा आप वहाँ पर देख लेना ओके। तो ओके गाइस हम लोग अभी यहाँ से आर के भी जाने वाले हैं तो शायद वो लास्ट डेस्टिनेशन होगा हमारा इस पैकेज का तो ओके गाइस तो स्टे ट्यून्ड बाय बाय। तो हम अभी भुवनेश्वर में हैं तो इतना देर कैसे हो गया वाइजैग से भुवनेश्वर हवा जाने वाले थे ये बहुत ही ज़्यादा लॉन्ग स्टोरी है। क्या हुआ कि हम लोगों का जो हावड़ों का जितना ट्रेन से मतलब मंडे ट्यूसडे सब कैंसिल हो गए हम लोग बुरी तरह फंस गए थे वाइजैग में कैसे आना है इसके हमने ट्राई किया कि हम लोग वाइजैग से भुवनेश्वर आएंगे भुवनेश्वर से फिर हम बस लेके फिर हम लोग चलेंगे हावड़ा कोलकाता। तो वो भी प्रॉब्लम था कि हम लोग इंक्वायरी में गए वो भी ट्रेन मिलना बहुत डिफ़िकल्ट था बहुत टफ था फिर हम लोगों ने बहुत मुश्किल से एक ट्रेन मिला जो स्लीपी स्लीपर था आने में बहुत दिक्कत हुआ फिर हम लोग भुवनेश्वर पहुँच गए 9 बजे से हम लोग का ट्रेन है बस है बस से दिल्ली बस है तो वो बस हम लोगों को डिलीवर कर देगा डिलीवर कर देगा कोलकाता अराउंड 6 o'clock सुबह का वहाँ से फिर हम लोगों को कुछ लेके जाना पड़ेगा अपने घर। तो आज ट्रिप के बारे में बोलूँ तो सब कुछ अच्छा ही चल रहा था बीच में थोड़ा सा ये इशू हो गया और क्या बोल सकते ठीक है नॉर्मल ट्रिप जो होता है सब लोग उसके याद रखते हैं फिर कुछ दिन बाद भूल जाते हैं बस ये ट्रिप है कि ऐसा हुआ कि अच्छा भी हुआ और याद करने के लिए ये भी टेंशन भी रहा तो बस सबको सब ये ट्रिप याद रहेंगे मेमोरेबल ट्रिप हो गया। और एक बात मैं फिर से बोलना चाहूँगा एक कोट मुझे याद आया